बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ सामीन, मैं हूं आपका मेज़बान हकीम रिजवान अहमद मशहूद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सेहत शिफा खाना। अगर आप समझते हैं कि ये वीडियो आपके लिए मददगार साबित है और दूसरों को इससे फ़ायदा हो तो इस वीडियो को शेयर और लाइक करें। आज हमारे मकतब में मौजूद हैं भाई मोहम्मद अकबर बादशाह साहब। ये बहुत ही अच्छे माशाल्लाह जड़ी बूटियों पे अबूर रखते हैं, लेकिन उनकी कुछ तबीयत ख़राब थी, केरा और बलगम का मसला था, तो इन्होंने मुख्तलिफ़ अद्वियात इस्तेमाल की तो फ़र्क नहीं पड़ा। तो जो मैंने इनको नुस्खा दिया माशाल्लाह वो बहुत ही मुजर्रब और बहुत ही आला पाए का नुस्खा था। बहुत ही उसकी शॉर्ट खुराकें थी। एक कैप्सूल जो है वो था सुबह को, 7 कैप्सूल थे और ये कोर्स इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल किया। आइए जानते हैं कि ये उससे कैसे फ़र्क महसूस करते हैं, इनकी तबीयत अब क्या और ये नेक्स्ट उसका कोर्स जो है बाकी हिस्सा उसका करना चाहते हैं या इनका क्या इरादा है। अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे जो है ना इनकी मेडिसिन खाने से बहुत अफाका हो गया। और मुझे खांसी और रेशा बलगम का मसला था और मैंने कई एलोपैथिक मेडिसिन खाई और देसी मेडिसिन खाई, उससे अफाका नहीं हुआ। इनकी मेडिसिन जो है ना माशाल्लाह 7 खुराकें खाई हैं, उससे अफाका हो गया मुझे। खांसी बलगम रेशा यानी नमाज पढ़ रहे हैं डिस्टर्ब हो रहे हैं, किसी के साथ बात कर रहे हैं खर खर लगाई हुई है गले में, तो माशाल्लाह इनकी जो मेडिसिन थी बहुत अच्छी थी। और इनसे मैं पूछूंगा कि मज़ीद अगर ये कोर्स कंटिन्यू करना चाह रहे हैं तो वो मुझे मज़ीद बता दें कि क्या करना है। तो इंशाल्लाह इनसे पूछ के ही फिर मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट इनकी मेडिसिन खाऊंगा। और माशाल्लाह बहुत अच्छा ट्रीटमेंट करते हैं हकीम साहब। अगर किसी को भी कोई प्रॉब्लम हो तो हकीम साहब का चैनल जो है सब्सक्राइब कर लें। उसमें उनका जो है ना आपको व्हाट्सएप नंबर भी मिल जाएगा, आप इनसे मशवरा भी कर सकते हैं। इंशाल्लाह बहुत अच्छा जो है ना हकीम साहब ट्रीटमेंट करते हैं और हिजामा के भी माहिर है माशाल्लाह। हिजामा पे भी काम करते हैं। अगर किसी भाई को भी हिजामे का इशू हो, हिजामा वगैरह करवाना चाहते हो तो आप हिजामा भी कर सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। बहुत शुक्रिया अकबर भाई, आप हमारे पास तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे और लंबी उम्र दे। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। अल्लाह हाफिज़।